तो अपना टायर जो है वो लग चुका है, तो अभी इसकी फिटिंग जारी है। तो आपको अभी बाइक की टंकी हो चुकी है, अभी ये हमारी बाइक जो है सर्विस हो रही है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। तो अभी हमारा व्लॉग जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो अभी मैं शहर जा रहा हूँ, तो अपनी बाइक का जो है ना टायर वो चेंज करवाते हैं, तो इसको सर्विस भी करवाना है। तो मोटो व्लॉगिंग पर बताते हैं कि क्या करने जा रहे हैं। तो भाई साहब अभी निकल चुका हूँ घर से, तो जाकर पहले जो है वो टायर उठाना है, तो वो टायर चेंज करवा देंगे, इसको वापस ले आएंगे घर। तो इसको एक्स्ट्रा टायर की तरह यूज़ कर लेंगे। वो जो है इसको भी पूरा जो है ना, इसके तो पैसे भी पूरे करने हैं। जब उसका काम हो गया ख़त्म, तो इसको एक बार चेंज करवा कर इसको जो है ना वो ख़त्म कर ही इसको बेच देंगे फिर कबाड़ में। तभी मैं जा रहा हूँ, जाकर अब्दुल्ला से मिलना है, अब्दुल्ला से लेना है अपने वाला जो टायर है वो उसके पास पड़ा, तो वो उठाना है। वो उठाकर ये चेंज करवाएंगे, बाइक को सर्विस करवाना और 3-4 काम और हैं, वो भी आपको साथ साथ मैं दिखाता रहूँगा। तो अभी अपने गांव वाले रास्ते पर हूँ, यहाँ से ना आगे जाकर मिलता हूँ। तो अभी जो है ना वो नया रूट लिया है, जाना है अब्दुल्ला के पास। ये उधर से आते हैं जो ज़्यादा टाइम लगता है, तो आज ये दूसरे रूट से जा रहा हूँ। जाकर अब्दुल्ला से मिलते हैं और उसको साथ लेते हैं और जो जो काम करने हैं वो करवा लेते हैं। जैसे ही सूरज के आगे बादल आते हैं ना, तो मौसम काफ़ी अच्छा हो जाता है। साहब धूप में राइडिंग करना काफ़ी मुश्किल है, ऊपर से ब्लॉग बनाना ये तो और भी मुश्किल हो जाता है। अभी पहुंच चुके हैं अब्दुल्ला के पास, यहाँ से अपना टायर उठाते हैं, उसके बाद निकलते हैं। तो भाईजान अभी जो हमारा टायर है वो लगाया जा रहा है। तो अभी इसकी जो न्यूज़ल है ना उसमें मसला आ रहा है, वहाँ से आवाज़ जो है ना वो निकल रही है। तो अभी भाई जो इसको लगे हुए हैं वो सेट करते हैं। तो इधर हमारे शहजाद साहब बैठे हैं, तो इनके साथ है हमारा प्लान। वो आज जब व्लॉग ख़त्म होगा तब आपको बताएँगे। अभी सरप्राइज़ रखते हैं, व्लॉग आपने ना एंड तक देखना। तो ये खड़ी है बाइक अपनी, इसको जाकर टायर लगवा कर फिर सर्विस करवाते हैं। तो भाई साहब हमारे जो टायर की जो है नोज़ल जो है वो ख़राब हो चुकी है, उसके जो है ना पेच वो ख़राब हो गया। तो अभी शॉप पर आए थे लेने, यहाँ भी नहीं मिला। तो हो सकता है कि हमें ट्यूब डलवानी पड़े, अगर इस्लामाबाद में मिल गया तो वहाँ पर जाकर डलवानी पड़े। तो अभी जाते हैं, भाई के मोटरसाइकिल पर आए हैं, तो अभी चलते हैं। रोड सही है, तो अपना टायर जो है वो लग चुका है, तो अभी इसकी फिटिंग जारी है। तो हमने जुगाड़ लगाया है कि मोटरसाइकिल की जो दूसरी ट्यूब होती है ना नोज़ल ट्यूब वाली, वो काट कर यहाँ पर लगाई है। तो हमारी जो नोज़ल थी वो तो अभी इसकी फिटिंग जारी है। इसको इस तरीके से फिट करना पड़ेगा, नहीं तो ये कवर में है ना टकराता रहता है। तो अपना पुराना टायर जो है वो बाइक ऊपर ही रख लिया ये। तो अभी चलते हैं, इसको सर्विस करवाते हैं। उसके बाद अभी अपनी बाइक की टैंकी होने लगी है फुल, तो अभी इसको करवाते हैं। और अभी सर्विस कराने के बाद आपको बताता हूँ कि इसके टैंकी भरवा कर क्या करने वाले हैं।
ये आ गया। तो अभी बाइक की टैंकी हो चुकी है, अभी 3.5 लीटर का हो रहा है 3700 रुपये। भाई साहब अभी अपनी बाइक जो है वो सर्विस के लिए आ चुके हैं। ये हमारे शहजाद भाई खड़े हैं, तो इनके साथ इंशाल्लाह सुबह हम निकल रहे हैं राइड पर, टूर पर। तो सुबह हमने फर्स्ट टाइम निकल जाना है, तो आपको थंबनेल में पता चल जाएगा और टाइटल में। तो इंशाल्लाह सुबह निकल जाएंगे और कहाँ जा रहे हैं ये आपको अगली वीडियो में पता चलेगा। अभी ये हमारी बाइक जो है सर्विस हो रही है, तो इसको ना टैंक जो है फुल करवा दिया है अभी। तो ये सर्विस मैंने कहा करवा लेते हैं, फिर तो यहाँ पर उसके आने के बाद इस्लामाबाद ही सर्विस करवाएँगे। तो अभी ये सर्विस करते हैं और उसके बाद मिलते हैं। तो भाई साहब अभी जो है ना अपनी बाइक के लिए जो है ना सीट के लिए मैश कवर ले लिया। तो ये खड़ा है इस बाइक पर, अभी इसको लगवाते हैं और उसके बाद चलते हैं वापसी घर। लेट काफ़ी हो चुकी है, उसके बाद पैकिंग भी करनी है। तो भाई साहब अभी बाइक का सारा काम मुकम्मल करवा के तो अभी आ चुके हैं वापस। ये अभी गांव वाली रोड पर हैं, तो अभी 1-2 किलोमीटर सफ़र है अपने गांव का। तो सीट कवर भी चढ़ा लिया है नया, तो क्योंकि जो मोबाइल की थी बैटरी वो लो हो गई थी। तो अभी मैंने कहा आपको अपडेट कर देता हूँ। तो अभी हम वापसी जा रहे हैं घर, सुबह इंशाल्लाह हम निकल जाएंगे। तो ये आपको कल वाले व्लॉग में पता चलेगा। तो अभी भाई ने भी जो बाइक है वो उस पर नया कवर चढ़ाया है, तो हमने भी अभी चढ़ा लिया है। तो 1-2 काम रहते हैं, वो सुबह इंशाल्लाह जाते वक्त जो है ना वो कंप्लीट कर लेंगे। तो अभी बस यही आपको अपडेट करनी थी कि हम वापस आ चुके हैं। टायर भी अपना डल गया और जो बाकी सामान था रहता था वो भी करवा दिया, टैंकी करवा दी है फुल। तो बाइक का टैंक जो है वो फुल हो चुका है। बस अब हमारा निकलना बाकी, जाकर जो है वो अपना सामान पैक कर देंगे अभी, क्योंकि सुबह फिर जो है ना वो ख्वारी ना हो। अभी जो घर पहुंचते हैं और वहाँ जाकर आपको मिलते हैं इंशाल्लाह। तो जी इस वीडियो को करते हैं यहाँ पर क्लोज। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर दें सब्सक्राइब, और आने वाले नेक्स्ट एडवेंचर के लिए। तो अभी उम्मीद है कि हम निकल चुके होंगे। तो ये वीडियो जब आपको मिलेगी तब हम टूर पर होंगे। तुम चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, मिलते हैं इंशाल्लाह इसी तरह की बड़ी वीडियो में।